नमस्ते दोस्तों, मैं हूं हीना गौर और स्वागत है आपका मेरे इस वीडियो में। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं एक कफ रेमेडी। तो लेट्स गेट स्टार्ट। मेरा एक 5 साल का बेटा है और उसको कफ की हमेशा प्रॉब्लम रहती थी। तो मैं भी एज अ अदर पेरेंट यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस सर्च करती थी और यूट्यूब पे आपको भी बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे कफ के लिए, जैसे कि अदरक हो गया, हनी हो गया, हल्दी वाला दूध हो गया, काढ़ा हो गया। और मैं ये सब कुछ ट्राई करती थी बट मेरे बेटे पर उसका खास असर नहीं करता था। तो मैं भी सोचती थी अदर पेरेंट के मैं कैसे अपने बच्चे को एंटीबायोटिक से दूर रखूं और कैसे उसको क्या रेमेडी दूं जिससे उसको कफ जल्द से जल्द ठीक हो जाए। सो मुझे एक मिरेकल इंग्रेडिएंट्स मिला है और जिसका मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि उसको कफ में कैसे राहत मिलेगा। मैंने अपने बच्चे पे ट्राई किया था। आई एम श्योर आपको भी ये रेमेडी बहुत यूजफुल होगी। सिंपल है। आपको करना क्या है, 5 से 6 लहसुन की कलियां लेनी है और उसको एक थ्रेड में बांधना है। और जैसे कि मैं एक एग्जांपल यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ कि मैंने ये 5 से 6 लहसुन की कलियां ली है और उसको एक थ्रेड में बांध दिया है। सिंपल है। आपको करना क्या है कि जब वो सो जाए तो उसको ऐसे गले में पहना देना है। ऑब्वियसली बच्चे दिन में ये सब कुछ पहनना पसंद नहीं करते, इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि रात को वो सो जाए, उसके बाद आपको उसको ऐसे पहना देना है। उससे होगा क्या कि जो लहसुन है उसकी महक उससे, उसकी ब्रीथ से अंदर जाएगी और हल्के हल्के उसका कफ कम हो जाएगा। मैं अपने बच्चे को 3 रातों के लिए इसको बांधती थी। अगर उसको ज्यादा कफ है तो 5 रात भी उसको बांधती थी और मुझे उसका बेस्ट रिजल्ट मिला है, इसलिए मैं आपके साथ ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। आप भी इसे ट्राई कीजिए। आपके बच्चे को भी अगर कफ की प्रॉब्लम है, जैसे जैसे शुरू में थोड़ा थोड़ा सा कफ लगने लगे, आप इसको बांधना शुरू कर दीजिए। इससे क्या होगा, उसका कफ भी नहीं बढ़ेगा और उसको बहुत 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 रिलीफ होगा। मैंने पर्सनली यूज किया है, इसलिए मैं आपके साथ ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। आप जरूर मुझे कमेंट कीजिएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। थैंक यू।